ओम सहना भवतु सहनौ भुनत्तु सह वीर्यं करवावहे तेजस्विनावधीतमस्तु मां विद्विषावहे। ओम शांति शांति शांति। नमस्कार साथियों, मैं योगाचार्य संदीप आपके सामने फिर उपस्थित हूँ एक नए प्राणायाम के साथ, जिसका नाम है उज्जाई प्राणायाम। उज्जाई प्राणायाम दोस्तों कब किया जाता है, इससे क्या फ़ायदे हैं, इसका मनुष्य के शरीर पर क्या असर पड़ता है, सारा कुछ बताएंगे आपको इस वीडियो में। बने रहिए अंत तक। तो साथियों, आइए चर्चा करते हैं उज्जाई प्राणायाम की। उज्जाई का मतलब है दोस्तों विजय प्राप्त करना। उत मतलब उत प्लस जई। उत का मतलब है ऊर्ध्वरेता, ऊर्ध्व की ओर जीत हासिल करना। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि मनुष्य के शरीर में जो हम वात पित्त कफ हैं, इनको बैलेंस करने के लिए हम तरह तरह के भोज्य पदार्थ लेते हैं, प्राणायाम भी तरह तरह के करते हैं, योगिक एक्सरसाइज भी हम अनेक प्रकार की करते हैं, क्योंकि हमें तासीर का भी ज्ञान होना चाहिए। जो उज्जाई भी एक इसी प्रकार का प्राणायाम है, जिसकी तासीर दोस्तों एकदम से गर्म होती है, क्योंकि यह एक हमें गले से लेने वाली एक श्वास है, जिसमें हम गले को सिकोड़ देते हैं। दोस्तों, उज्जाई प्राणायाम दोस्तों हमारे विशुद्धि चक्र यानी कि कंठ से एक प्रकार की ध्वनि पैदा की जाती है, जिसमें हम कंठ को सिकोड़ देते हैं दोस्तों, और हम गले से सांस लेते हैं, ना कि नाक से। नाक से नहीं सांस नहीं लेना है, बल्कि हमें गले को सिकोड़ करके उसे पतला बना दें, और वहीं से हम इस प्रकार से देखिए अब इसको लंबा लेंगे तो इस प्रकार से। दोस्तों, जैसे हम चुपके से कोई बात बोलते हैं, धीरे से कोई बात बोलते हैं, जैसे कि हमें घर जाना है, तो इसी प्रकार से दोस्तों एक साउंड बहुत पतली सी आती है, जो कि हमारे गले से प्रोड्यूस होती है, उत्पन्न होती है दोस्तों। तो आइए इसकी शुरुआत करते हैं। सबसे पहले आपको किसी आसन में, सुखदायक आसन में बैठ जाना चाहिए, जिसमें पद्मासन, अर्ध पद्मासन, सुखासन या सिद्धासन। सिद्धासन इस प्रकार से होता है दोस्तों कि आपको एक पैर की एड़ी को अपने जनन इंद्री के ठीक नीचे और फिर उसके ऊपर दूसरे पैर की एड़ी को हमें लगा लेना चाहिए। यह एक प्रकार का आसन है, जिसे हम सिद्धासन कहते हैं। तो आइए इसमें सबसे पहले आपकी कमर सीधी, हाथों में वायु मुद्रा अगर लगी हो तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि इसी मुद्रा में हमें लगभग सारे आसन फायदेमंद हमें होते हैं। जैसे मनुष्य के शरीर में 7 चक्र होते हैं, तो उनमें से भी जो हमारा विशुद्धि चक्र है, यानी कि मूलाधार चक्र से सहस्त्रार्थ चक्र के बीच में जितने भी चक्र होते हैं, उनमें से भी एक चक्र है विशुद्धि चक्र, जो हमारे गले में हम ध्यान लगाते हैं। तो इसके थ्रू हम उज्जाई प्राणायाम को कर सकते हैं दोस्तों। तो आइए शुरू करें। तो सबसे पहले हम श्वास को बाहर की ओर छोड़ेंगे, ठीक इस प्रकार से। फिर से देखिए, ये हमने श्वास को बाहर छोड़ दिया। अब मूलाधार चक्र को ऊपर की ओर खींचें, और जैसे हम गले से ऊपर कोई सांस लेते हैं, तो ठीक इसी प्रकार देखिए। अब इसे लंबा खींचेंगे तो ये इस प्रकार से आवाज करेगा, देखिए। सांस ले लिया, उसके बाद थोड़ी देर सांस को अंदर स्टोर करेंगे, यानी कि कुंभक करेंगे दोस्तों। और 30 सेकेंड या उससे ज़्यादा जितना भी आप कर सकें,
उसके बाद इसको अंदर स्टोर करने के बाद दाहिनी नासिका को बंद करके बाईं नासिका से हम सांस को बाहर की ओर छोड़ देते हैं दोस्तों। इसे बाईं नासिका से इसलिए छोड़ा जाता है क्योंकि ये उज्जाई प्राणायाम हमारे शरीर में गर्मी को पैदा करता है दोस्तों। और गर्मी जब गर्म हवा अंदर जाएगी तो यह बहुत ज़्यादा गर्मी हमारे शरीर में पैदा कर देता है, तो इसको चंद्र स्वर से बाहर की ओर छोड़ दिया जाता है, जो कि हमारा ठंडा स्वर होता है दोस्तों। ये वाला स्वर हमारा गर्म स्वर है, यानी कि सूर्य स्वर है, और ये वाला चंद्र स्वर है दोस्तों। तो चंद्र स्वर से इसको बाहर की ओर छोड़ दिया जाता है। तो उज्जाई प्राणायाम इस प्रकार से हम 3-4 बार करेंगे। एक बार और देखिए दोस्तों, मैं आपको करके बता देता हूँ। सबसे पहले सांस को बाहर की ओर छोड़ें। अब गले को सिकोड़ करके जालंधर बंद लगाएं, यानी कि थोड़ा सा थोड़ी को नीचे झुकाएं, इसे जालंधर बंद कहते हैं। सांस को अंदर स्टोर करें 30 सेकंड, 15 सेकंड, 20 सेकंड, जितना भी आपसे यथासंभव हो सके। और फिर दाहिनी नासिका को बंद करके बाएं नाक से सांस को बाहर की ओर छोड़ दिया जाता है दोस्तों। यह इतना ज़बरदस्त प्राणायाम है दोस्तों कि यह हमारे कान के विभिन्न रोगों को भी दूर कर देता है। जिनका कान बहता है, जिनको थायराइड है, कान बहने के लिए यह प्राणायाम अत्यंत लाभकारी है, क्योंकि यह जो हमारा प्रदेश है दोस्तों, यह हमारा कफ प्रदेश है। अभी मैंने आपको इसके बारे में बताया है। कफ प्रदेश यानी कि यहाँ पर हमारा कफ जमा होता है चेस्ट से लेकर के और सिर तक। तो ये कफ प्रदेश को, यानी कि हमारा कफ को ये पिघला देता है दोस्तों एक प्रकार से, क्योंकि उज्जाई बहुत गर्म प्राणायाम है। कफ को पिघलाएगा तो हमारे कान से जो पस आना है वो बंद हो जाएगा दोस्तों। कफ को ये पिघला करके उसका पानी बना देता है, तो जिससे यह हमारे कान में नहीं जम पाता है और कान का बहना एक तरह से बंद हो जाता है दोस्तों। ये इसका मुख्य लक्षण है। और दोस्तों ध्यान रहे कि जब भी हम उज्जाई प्राणायाम करें, हमारा ध्यान हमारी विशुद्धि चक्र पर होना चाहिए दोस्तों, यानी कि हमारा जो कंठकूप है यहाँ पर हमारा ध्यान होना चाहिए, क्योंकि हम गले को सिकोड़ करके सांस को अंदर की ओर भर रहे हैं दोस्तों। तो इस पर हमें अपना पूरा ध्यान लगाना पड़ता है दोस्तों। तो यही एक उज्जाई प्राणायाम की सही विधि होगी। उज्जाई प्राणायाम अत्यंत लाभकारी इसलिए भी माना जाता है दोस्तों, क्योंकि यह थायराइड को भी क्योर करता है, कंट्रोल करता है। और इसके अलावा जो भी टॉन्सिल होती हैं बच्चों के, बड़ों के गले में गले से संबंधित एक टॉन्सिल भी एक प्रकार का रोग होता है, तो यह उसके लिए भी अत्यंत ही लाभकारी है दोस्तों। अगर बहुत ज़्यादा गर्मी का मौसम है तो उस समय हमें इसे करने से बचना चाहिए दोस्तों, क्योंकि यह भी एक प्रकार का गर्मी को पैदा करने वाला प्राणायाम है दोस्तों। सर्दियों में यह अत्यंत ही लाभकारी है। यह प्राणायाम दोस्तों हमारे मन से, यानी कि हमारे चेस्ट यानी कि हृदय चक्र से लेकर के और सहस्त्रार्थ चक्र तक, दोनों के बीच में एक समन्वय पैदा करता है दोस्तों, बैलेंस बनाता है। और गले के, कान के जितने भी रोग हैं उनके लिए यह अत्यंत ही लाभकारी प्राणायाम है दोस्तों। तो मैंने आपको बता दिया इसके लाभ। टॉन्सिल, आपका थायराइड और कर्ण रोगों के लिए यह अत्यंत ही लाभकारी है। एक और बात है दोस्तों, यह प्राणायाम जिन लोगों को सोते समय अत्यधिक खर्राटे आते हैं, जो कि दूसरों का भी डिस्टर्ब करते हैं सोते समय, उनके लिए भी यह प्राणायाम अत्यंत लाभकारी है। क्योंकि यह खर्राटों में, जो कि नाक में सोते समय अवरोध पैदा होता है नाक और गले में, उसको भी यह साफ और दूर कर देता है दोस्तों। यह इतना ज़बरदस्त प्राणायाम है खर्राटे के लिए, थायराइड के लिए, कर्ण के रोगों के लिए। चाहे तो आप एक बार फिर से करके देख सकते हैं। एक बार आपको फिर से करके बता देते हैं कैसे करना है। श्वास को सबसे पहले झटके से बाहर की ओर छोड़ दें, फिर
गले को सिकोड़ लें और ऊपर की ओर सांस लें। देखिए कैसे। थोड़ी देर सांस को स्टोर करें, जलंधर बंद लगाएं, सांस को अंदर स्टोर करें 30 सेकेंड, 15 सेकेंड, जो भी जितना भी आपसे हो सके। और चाहे तो आप दोनों नासिका से सांस को बाहर लें, या आप दाहिनी नासिका को बंद करके और बाईं नासिका से सांस को बाहर की ओर छोड़ सकते हैं दोस्तों। तो ये था आज का उज्जाई प्राणायाम। आप इसे प्रतिदिन करें, दूसरों को भी करवाएं और अधिक से अधिक मात्रा में पानी का सेवन करें दोस्तों। तो तब तक के लिए नमस्कार।